तक का इतिहास उठा के देखोगे ना तो भारतीय टीम हमेशा बॉलिंग में पिछड़ती हुई नजर आई है। लेकिन जब से जसप्रीत बुमराह आइकॉनिक प्लेयर जब से भारतीय टीम में आया तब से भारत में बॉलिंग लाइन को बहुत ऊपर तक लेके गए हैं। एक आइकॉनिक प्लेयर है। ये मैच का रुख कब बदल दे। हारते हुए मैच को बहुत बार जिताया है और इस बार आप देख लो सेमीफाइनल में भी बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग की है, क्वार्टर फाइनल में बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग की है और मेरा मानना है फाइनल में भी बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग करेंगे और भारतीय टीम को इस बार फिर से चैंपियन बनाएगा। ये जसप्रीत बुमराह है, बुम बुम बुमराह है और बुमराह जैसा कोई नहीं है। ये हमारा शान है, हिंदुस्तान की शान है जसप्रीत बुमराह। ये फिर से भारत को चैंपियन बनाएंगे। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।